क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग सोने के बाद खर्राटे क्यों लेते हैं? खर्राटे लेते हैं? आपको यह जानने की आवश्यकता है। जब आप सो जाते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां शिथिल हो जाती हैं, बहुत शक्तिशाली। यह आपके वायुमार्ग को संकीर्ण कर देगा। तो सांस कब लेते हैं? हवा संकीर्ण गले में संघर्ष करेगी और आपका शरीर इस समय हवा को दबाएगा। इस समय गले में ढीले ऊतक कंपन करेंगे। इससे खर्राटों की परिचित ध्वनि उत्पन्न होती है। यदि आपके खर्राटे बहुत तेज हों तो क्या होगा? फिर आपको अपने स्वास्थ्य की जांच के लिए अस्पताल जाना होगा।